अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट फयाज अहमद नईमानी और आप देख रहे हैं नईमानी टेक चैनल। सो फ्रेंड्स, आज मैं एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ हाजिर हुआ हूं जो डेली बेसिस पे लोग फेस कर रहे हैं। वो ये है कि हम जैसे ही अपने सीपीयू को ऑन करते हैं और उसके बाद उसका डिस्प्ले नहीं आ रहा होता और उसका जो फैन होता है वो स्पीड के साथ चलना स्टार्ट कर देता है, डिस्प्ले ना आने की वजह से भी। और उसके साथ ही जैसे ही हम उसको ऑन करते हैं और उसके साथ उसका नॉइज बढ़ता जाता है और हमारा डिस्प्ले सामने नहीं आता। इस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं इस वीडियो में आपको कंप्लीटली बताऊंगा। लेकिन इससे पहले मैं आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें ताकि आने वाली तमाम वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को। तो दोस्तों, सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने अपने उस सीपीयू की जो रैम है, एक तो वो कॉन्फ्लिक्ट नहीं कर रही होती या किसी और कंपनी की होती है एक रैम और दूसरी किसी और कंपनी की होती है, इस तरह वो एक दूसरे के साथ मैच नहीं कर रही होती, उसकी वजह से भी ये एरर आ सकता है। एक तो ये चीज होगी। दूसरी ये चीज हो सकती है एक रैम हिली चुली हो या उस रैम पे जो उसकी एमबी है, मिसाल के तौर पर 512 की रैम है और उसमें आपको कोई एरर शो कर रही है कि 1 GB की है, 4 GB की है या 2 GB की है, और उसके साथ ही वो रैम एक तो काम नहीं कर रही हो, खराब हो जाती है। क्योंकि ये इसकी जो आपको पता है मैग्नेटिक चीजें होती हैं, हो सकता है वो खराब हो गई हो या कोई चीज हो गई हो। उसके साथ आप अपनी उस रैम को चेक कर सकते हैं। आप अपने किसी दूसरे सीपीयू में चला के देखें या उसकी जो स्लोर दी हुई है उनमें से किसी एक में चेक कर लें। ये प्रॉब्लम इस वजह से रैम से भी होती है। और तीसरी वजह ये भी हो सकती है कि आपकी रैम डस्ट से भरी हुई हो या आप उसके ऊपर मट्टी, क्योंकि फैन चल रहा होता है ना सीपीयू का, उसकी वजह से डस्ट भी कमरे के अंदर से आ सकती है। इस वजह से भी आपको ये एरर महसूस हो सकता है। आपने अपनी रैम को साफ करना है। साफ करने के साथ साथ आपने अपनी जो रैम है उसकी जो स्लोर होती है, मुख्तलिफ स्लोर, उसमें चेक कर सकते हैं। मुख्तलिफ स्लोर में उस रैम को डाल के मुख्तलिफ स्लोर में चेक कर सकते हैं। उसके साथ अगर आपके कंप्यूटर के अंदर बहुत सारी रैम्स लगी हुई हैं तो आप बारी बारी हर स्लोर में मुख्तलिफ रैम्स को चेक करना है। मिसाल के तौर पर अगर आपके पास 1 GB के रैम्स मौजूद हैं और वो 512 की रेंज में अवेलेबल है, यानी कि 1 GB की रैम है और उसके साथ उसकी दो हैं, मतलब 512 1024, उसमें आप चेक कर सकते हैं कि आया कोई इनमें से रैम खराब तो नहीं है। खराब होगी तो आपने उस रैम को निकाल लेना है और दूसरी रैम के साथ आपने अपने सीपीयू को चला लेना है। ये मैं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे आपको दिखाता हूं कि किस तरह की प्रॉब्लम मैं फेस कर रहा हूं। अभी मैं अपने सीपीयू को चलाता हूं। यहाँ पे आप मेरे सीपीयू को देख भी सकते हैं। ये हो गया सीपीयू। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मेरे पास सीपीयू। और अब मैं आपके सामने इस सीपीयू को चलाता हूँ। ठीक है, यहाँ पे मैं मॉनिटर का भी ये ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के साथ साथ यहाँ पे, ठीक है दोस्तों, अब मैं अपने कंप्यूटर को आप देखेंगे शोर कितना आता है। अभी ये जो प्रोसेस है चलना स्टार्ट हो गया है, अभी शोर नहीं आ रहा। ठीक है दोस्तों, अभी देखें, एक तो आवाज आएगी और दूसरा ये फैन की आवाज है ना, वो भी ज्यादा शोर करेगी। ये देखेंगे अभी मेरे हाथ भी ऊपर है। ठीक है दोस्तों, आप चेक कर सकते हैं। उसके साथ आप फैन देखेंगे, फैन की स्पीड कितना बढ़ जाती है। ये देखें, और फैन की आवाज आराम से आप सुने। यहां पे देखें, इस प्रॉब्लम को आप किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। अभी मैं इसको बंद कर देता हूं। ठीक है दोस्तों, उसके बाद मैं क्या करता हूं, इसके जो स्क्रीन चीजें हैं सारी हटा देता हूं। ठीक है दोस्तों, अभी वीडियो क्योंकि बन रही है हमारी, तो अभी मैं इसका जो लाइटिंग वाला सिस्टम है यहाँ पे चला देता हूँ। ठीक है, ताकि वीडियो आपको अच्छी तरीके से नजर आए। दोस्तों, अब क्या करना है, आपने इसकी जो स्लॉट्स हैं, मुख्तलिफ जो रैम्स अवेलेबल है जहाँ पे जितनी जितनी स्लॉट्स लगी हुई हैं, उन तमाम को हमने करना है चेक। पे आप देख सकते हैं इस तरह की रैम होगी आपके पास। आपके कंप्यूटर में भी अवेलेबल हो सकती है इस तरह की रैम। आपने इसको साफ करना है। साफ करने के साथ साथ आपने इसको फिर दोबारा, अगर दिन में है तो आप इसको पेट्रोल के साथ धो के भी आप दोबारा से इसको लगा सकते हैं। अभी मैं इसको साफ कर देता हूं और यहाँ पे दूसरी रैम भी इसकी निकाल देता हूँ, जितनी भी रैम्स हैं, ताकि हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो सके।
अभी इन तमाम जो रैम्स हैं इनको सॉफ्ट करना है। 4 रैमें हैं और हमारी जो ये रैम है हमारे कंप्यूटर की तकरीबन 6 GB रैम है। ठीक है दोस्तों, आप इनको साफ़ करेंगे। इनके जो डस्ट पार्टिकल होते हैं इनके ऊपर आपने उनको साफ़ कर लेना है ताकि आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। इस तरीके से बाकी रैम्स भी आप देख सकते हैं। ये उसके बाद ये रैम भी अवेलेबल है, आपने इनको तमाम को चेक कर लेना है। उसके साथ ही मैं इसको सॉफ्ट करके इन तमाम रैम्स को दोबारा से लगाता हूँ। सो फ्रेंड्स, पहले हमारा जो था वो नहीं आ रहा था। अभी जो ये F1 मांग रहा है ना, इस वजह से मांग रहा है कि आपका एक तो सेल ख़राब होता है या सेल ख़त्म हो जाता है जो कि CPU के अंदर होता है। सेल का अगर आपका मसला है तो ये भी हल हो जाएगा इस वीडियो में। तो जैसे ही आप सेल आप अपने CPU में डालेंगे और उसके बाद ये F1 नहीं मांगेगा। और बाज़ औक़ात ये F1 मांगता है, बाज़ औक़ात ये डेट एंड टाइम को सेट करने के लिए भी ये चीज़ें मांगता है। तो आपने उसको सेल की प्रॉब्लम को हल कर लेना है। सेल जैसे ही आपके डालेंगे इस तरीके से आप अपना CPU इस्तेमाल कर सकेंगे। तो दोस्तों, इस तरीके से आप अपनी रैम्स वगैरह को साफ़ करके डिस्प्ले आपके सामने शो हो जाएगा। अभी मैं डिस्प्ले अपना शो करवा के दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा डिस्प्ले शो हो चुका है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। मिलता हूँ नेक्स्ट किसी वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।